हेलो फ्रेंड्स, मोस्ट वेलकम टू माय चैनल ग्रीन सोच। क्या आप रात को सोते समय अचानक उठकर बैठ जाते हैं, या सोते समय आपको सांस लेने में तकलीफ होती है व नींद खुल जाती है, या आप रात भर बेचैनी में करवटें बदलते रहते हैं, या आपके खर्राटों की आवाज़ इतनी तेज़ है कि बाकी सब लोगों की नींद में डिस्टर्ब होता है? अगर इन सभी सवालों का जवाब हाँ है तो आप सतर्क हो जाइए, क्योंकि ये किसी गंभीर समस्या की तरफ इशारा कर रहा है। हो सकता है आपको स्लीप एपनिया हो। OSA, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, द मोस्ट कॉमन स्लीप रिलेटेड डिसऑर्डर। इलाज न करने पर आपको बहुत सी सीरियस हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, यहाँ तक कि नींद में मृत्यु तक हो सकती है, लेकिन अब इसका इलाज संभव है। मैंने अपने पिछले वीडियो में खर्राटे क्यों आते हैं इस बारे में डिटेल में जानकारी दी थी, साथ ही किन लाइफस्टाइल चेंजेस से हम खर्राटे रोक सकते हैं ये भी बताया था। तो आज हमारे साथ ENT स्पेशलिस्ट डॉक्टर नितिन गुप्ता मौजूद हैं, जो कि आपको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के बारे में विस्तार से जानकारी देंगे। हाँ, तो डॉक्टर नितिन गुप्ता, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे दर्शकों को आप ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो सबसे पहले हमें बताइए कि ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया क्या है व ये किन कारणों से होता है। हाय एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर नितिन गुप्ता है और मैं एक ENT सर्जन हूँ। मैं इंग्लैंड में नेशनल हेल्थ सर्विसेज में कार्यरत हूँ और इस वीडियो के द्वारा मैं आप लोगों में खर्राटे और OSA, जो कि खर्राटों का एक सीवियर फॉर्म है, इनके बारे में अवेयरनेस फैलाना चाहता हूँ। OSA इज अ सीरियस कंडीशन जिसकी वजह से पेशेंट की सांस सोते समय टेम्परली रुक जाती है और उसकी नींद खुल जाती है। रात भर ये सिलसिला चलता रहता है, पेशेंट सोता है, फिर उसकी नींद खुलती है, फिर उठता है, जिसकी वजह से इफेक्टिवली उसकी नींद पूरी नहीं हो पाती है। नींद ना पूरी होने की वजह से नेक्स्ट डे पेशेंट थका थका, चिड़चिड़ा, परेशान रहता है। OSA के कारण पेशेंट के नाक, गले या फिर उसके वॉइस बॉक्स या फिर लैरिंक्स में हो सकता है। ऐसे पेशेंट्स में मोस्टली हाइपोथायराइडिज्म या फिर ओबेसिटी जैसे प्रॉब्लम्स होती हैं। पेशेंट के नाक में ऑब्स्ट्रक्शन भी हो सकता है, जिसका कारण पेशेंट की नाक की हड्डी में टेढ़ापन या फिर पॉलिप हो सकता है। बट फिर भी द बेसलाइन प्रॉब्लम, द मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम इज पेशेंट की लाइफस्टाइल। द पेशेंट हैज टू मॉडिफाई हिज लाइफस्टाइल इन ऑर्डर टू गेट बेटर। ऐसे पेशेंट्स में मोस्ट कॉमनली स्मोकिंग, ड्रिंकिंग, फैटी डाइट देखी जाती है और इनके इम्प्रूवमेंट से ही पेशेंट में बेनिफिट मिल सकता है। हाँ, तो डॉक्टर नितिन, ये बताइए कि OSA को कैसे क्लासिफाई करेंगे व OSA से क्या क्या हेल्थ रिस्क हो सकते हैं। अगर किसी पेशेंट में रात में सोते समय 14 टाइम्स से कम डिस्टर्बेंस हो रही है पर आवर, then we classify it as a mild OSA. अगर उसी पेशेंट में यही डिस्टर्बेंस it happens up to 15 to 30 times per hour, then it's called as a moderate OSA. और अगर यही प्रॉब्लम उस पेशेंट में एक घंटे में उसको 30 बार से ज्यादा उसकी नींद खुलती है, then it's called as a severe OSA. जिन पेशेंट्स में severe और moderate OSA होता है, they are more prone to have a morning headache, दिन भर थके थके रहते हैं, चिड़चिड़े रहते हैं, they have a loss of libido as well, and they have a poor concentration, and they have a loss of physical and performance in the morning. OSA. The patients who have OSA, they have a higher chances of having hypertension या फिर high blood pressure. They have a higher chance of having depression. They have a higher chances of having a respiratory failure. And in patients में, it can be risky for them to drive या फिर operate heavy machinery, because it can cause accidents. हाँ, तो अब बताइए कि स्नोरिंग कैसे डायग्नोज करेंगे व स्टॉप बैंक क्राइटेरिया क्या है। द पेशेंट जो कि स्नोर करते हैं, उन पेशेंट्स में सबसे कॉमन कंप्लेंट उनकी स्नोरिंग की होती है। जो पेशेंट बताता है कि मैं रात में जोर से खर्राटे लेता हूँ, इतने जोर से कि मैं, मेरी वाइफ या मेरे बच्चे, बगल के रूम तक के लोग उठ जाते हैं। उसके अलावा पेशेंट बोलता है कि मैं थका थका रहता हूँ, अपना काम ठीक से नहीं कर पाता हूँ, या फिर कभी कभी दिन में मुझे इतनी नींद आती है दुकान पे बैठे बैठे या काम के समय कि मैं उठ नहीं पाता हूँ। इसके अलावा पेशेंट दिन भर थका रहता है, चिड़चिड़ा रहता है। कभी कभी इट्स दैट सीवियर कि पेशेंट की सेक्सुअल लाइफ भी इफेक्ट हो जाती है, उसकी मेंटल लाइफ भी काफी इफेक्ट हो जाती है।
एंड फिर उसके हम फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं, जिसमें कि हम पेशेंट के बेसिक ईएनटी एग्जामिनेशन में वी लुक इनटू हिज नोज, उसकी नाक की हड्डी में टेढ़ापन हो सकता है, उसके नाक में पॉलिप हो सकते हैं, ये सब चीजें बेसिकली सर्जिकली हम लोग करेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा पेशेंट के गले में सकरापन हो सकता है, उसकी जबान काफी भारी हो सकती है, उसका जबड़े काफी छोटे हो सकते हैं, तो इसकी वजह से उसकी सांस में रुकावट हो सकती है। काफी यूजफुल इंडेक्स जो हम यूज करते हैं ओएसए डायग्नोस करने के लिए, इट्स कॉल्ड एज स्टॉप बैंक क्राइटेरिया। स्टॉप में एस मींस स्नोरिंग, टी मींस टायर्डनेस, ओ मींस ऑब्जर्व्ड एपनिया, मतलब किसी फैमिली मेंबर ने देखा हो कि आप जब स्नोर करते हैं देन यू सडनली पॉज फॉर ब्रेथ, आप सडनली सोते सोते रुक जाते हैं, आपकी नींद खुल जाती है। पी फॉर प्रेशर, यानी कि हाई ब्लड प्रेशर। बैंक में बी मींस अ हाई बीएमआई that is more than 35. A means age more than 50 years. N means a neck circumference more than 40 centimeters. मतलब अगर आपकी नेक इतनी ज्यादा चौड़ी है कि आप 40 सेंटीमीटर की शर्ट पहन रहे हैं, पेशेंट की बिल पे डिपेंड करता है मोस्टली ये। और G means gender. Males में snoring is very very common. Snoring has to be differentiated from OSA. Snoring बहुत कॉमन चीज है, लेकिन OSA is a severe form of snoring. And जहां तक कि स्नोरिंग हम लोग लाइफस्टाइल चेंज करके ठीक कर सकते हैं, ओएसए रिक्वायर्स अ मोर कॉम्प्रिहेंसिव ट्रीटमेंट। स्टॉप बैंक क्राइटेरिया को यूज करते हुए हम ओएसए का रिस्क एवेल्यूएशन कैसे करते हैं? किसी पेशेंट में अगर 0 to 2 क्वेश्चंस में अगर जवाब यस है तो दैट इज कॉल्ड एज अ लो रिस्क फॉर ओएसए। वहीं किसी पेशेंट में अगर 3 से 4 क्वेश्चंस में यस आता है स्टॉप बैंक क्राइटेरिया में, तो दैट इज एन इंटरमीडिएट रिस्क फॉर ओएसए। उसी तरफ अगर किसी पेशेंट में 5 से 8 क्वेश्चंस में यस आता है तो दैट इज अ हाई रिस्क फॉर ओएसए। या फिर उसी पेशेंट में अगर 2 से 4 क्वेश्चंस में यस आए प्लस अगर उसका मेल जेंडर हो तो दैट्स ऑल्सो हाई रिस्क। और किसी पेशेंट में अगर 2 से 4 क्वेश्चंस में यस आए और उस पेशेंट का अगर बीएमआई मोर देन 35 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर हो, या फिर उस पेशेंट में अगर 2 से 4 क्वेश्चंस पॉजिटिव आए और उसका नेक सर्कमफ्रेंस 40 सेंटीमीटर्स हो, तो हम उसे हाई रिस्क फॉर ओएसए मानते हैं। हाँ, तो अब बताइए कि ओएसए कैसे डायग्नोस करेंगे, वह स्लीप स्टडी क्या है? ओएसए के डायग्नोसिस बनाने के लिए द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट वी नीड टू हैव अ स्लीप स्टडी। स्लीप स्टडी को हम पॉलीसोमनोग्राफी भी बोलते हैं। ये स्टडी हम घर पे, हॉस्पिटल में या फिर स्लीप स्टडी सेंटर में कर सकते हैं। इसमें पेशेंट को रात में सोते समय कुछ मशीनें लगाई जाती हैं और इससे उस पेशेंट की हार्ट रेट, उसकी रेस्पिरेटरी रेट, उसका ऑक्सीजन सैचुरेशन, उसका ब्रेन एक्टिविटी हम रात भर मॉनिटर करते हैं और डिपेंडिंग अपॉन द रिजल्ट्स हम उसकी डायग्नोसिस बनाते हैं। जो ट्रीटमेंट हम कॉमनली पेशेंट को एडवाइस करते हैं उसमें सबसे मोस्ट कॉमन थिंग इज वेट लूज करें। जिन पेशेंट्स का बीएमआई मोर देन 25 होता है, they are more prone to snore and we suggest कि वो अपना वेट लूज करें, थोड़े फिट हो, थोड़ी फिजिकल एक्टिविटी करें, अपने बॉडी पे जो फैट का डिस्ट्रीब्यूशन है उसको थोड़ा इंप्रूव करें, क्योंकि द मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ स्नोरिंग इज कि पेशेंट के गले में, उनकी जबान में सब जगह फैट डिपॉजिट हो जाता है। इसको कम करने का सबसे इफेक्टिव तरीका वेट कम करना ही है। द सेकेंड थिंग इज स्मोकिंग छोड़े। पेशेंट जो लोग स्मोक करते हैं दे शुड नो कि पेशेंट के लंग्स और उनके गले में स्मोकिंग काफी ज्यादा इफेक्ट करती है और उनकी हवा के जो पैसेज को काफी रिड्यूस कर देती है स्मोकिंग। द नेक्स्ट थिंग इज अल्कोहल। जो पेशेंट अल्कोहल पीते हैं दे शुड नो कि अल्कोहल इज अ मसल रिलैक्सेंट। अल्कोहल पेशेंट्स के मसल्स को ढीला कर देती है, जिसकी वजह से उनकी स्नोरिंग बढ़ जाती है। ऑल्सो पेशेंट्स को हम बोलते हैं कि वो पेशेंट साइड में लेके सोया करें, ना कि सीधे सोया करें। सीरियस होने में क्या होता है कि पेशेंट की जो जुबान होती है वो पीछे की तरफ गिर जाती है और पेशेंट की स्नोरिंग और ज्यादा बढ़ जाती है। जबकि अगर वो साइड में सोते हैं तो उनकी जुबान साइड में पड़ी रहती है और हवा इजीली आ जा सकती है। एक डिवाइस भी हम यूज करते हैं, इसको एमईडी या फिर मैंडिबुलर एडवांसर डिवाइस। ये डिवाइस क्या करती है कि ये पेशेंट के जबड़े को आगे की तरफ ले आती है, जिससे कि एयरवे इंप्रूव हो जाता है। ये डिवाइस बहुत कॉमनली यूज तो नहीं होती है, लेकिन फिर भी हम काफी लोगों को सजेस्ट करते हैं। ओएसए के ट्रीटमेंट में सर्जरी का क्या रोल है, वह सीपैप क्या है? If we talk about the role of surgery in OSA,
patients surgery has a very limited role in OSA. जिन पेशेंट्स की नाक में टेढ़ापन होता है या फिर उनकी नाक में ऑब्स्ट्रक्शन होता है किसी भी कारण से, उनको हम ऑपरेट कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा बाकी सारे कारणों के लिए ऑब्स्ट्रक्शन अगर होता है तो सर्जरी हैज अ वेरी लिमिटेड रोल। एंड नॉर्मली एविडेंस बेस्ड जो आजकल हम लोग प्रैक्टिस करते हैं मेडिसिन में, इसके अकॉर्डिंग बाकी सारी सर्जरीज का जो बेनिफिट होता है दैट इज वेरी शॉर्ट लिव्ड। लंबे समय तक कोई इफेक्ट नहीं देखा गया है। जिन पेशेंट में सर्जरी हुई भी है बाद में खराटे वापस आ गए हैं। CPAP यानी कि कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, दिस मशीन इज द गोल्ड स्टैंडर्ड फॉर ट्रीटमेंट ऑफ स्नोरिंग या OSA। जिन पेशेंट को OSA होता है उन पेशेंट्स में ये मशीन लगाई जाती है और इस मशीन का आइडिया ये रहता है कि ये मशीन पेशेंट की नाक और मुंह में बहुत ही काफी फोर्स में एक एयर छोड़ती है, जिसकी वजह से पेशेंट के सारे ऑब्स्ट्रक्शन दूर हो जाते हैं, उसको स्नोरिंग नहीं आती है और पेशेंट आराम से हो जाता है। डाउन साइड इज हर पेशेंट इस मशीन को टॉलरेट नहीं कर सकता है और यूज नहीं कर सकता है। लेकिन एविडेंस बेस्ड मेडिसिन के अकॉर्डिंग जिन पेशेंट्स में बाकी सारी सर्जरीज बाकी सारा ट्रीटमेंट फेल हो गया है उसमें CPAP इज द मोस्ट इफेक्टिव ट्रीटमेंट। इन पेशेंट्स में सबसे ज्यादा यही चीज इफेक्टिव पाई गई है। आई होप ये सारी इंफॉर्मेशन ये सारी नॉलेज आप लोग के काम आए और आप लोग को बेनिफिट मिले और जिसको भी खराटे की प्रॉब्लम है उस चीज का फायदा उठाए। थैंक यू। काइंड रिगार्ड्स नितिन। थैंक यू। डॉक्टर नितिन गुप्ता, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने हमारे दर्शकों को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के बारे में इतने विस्तृत रूप से जानकारी दी है। आशा करती हूँ कि आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। तो इससे पहले कि आपका पार्टनर आपको दरवाज़ा दिखा दे, आप स्नोरिंग करना बंद कर दें और जो है बहुत अच्छी एनर्जेटिक लाइफ जिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये पसंद आया हो मेरा वीडियो तो इसे लाइक शेयर व सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही दूसरे लोगों में भी शेयर करें जिससे कि उन लोगों को भी इसके बारे में जानकारी मिल सके, क्योंकि इट इज़ यूजफुल फॉर ऑल एजेस। साथ ही कमेंट भी करें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। फिर मिलेंगे।